तो आज हम लोग जा रहे हैं चिड़ियाघर। तो अब मैं पीछे बैठ चुका हूँ। वो बैठ लगा ले, नियम का पालन करो। हम लोग जा रहे हैं ओरमांझी चिड़ियाघर। तू कहाँ जा रही है? बोलो। घूमने जा रही हैं हम लोग जा रहे हैं चिड़ियाघर देखने, जहाँ पे हमको देखेंगे अजीब अजीब तरह के जानवर। सबसे पहला अजीब हमारा बीबू है। हाँ, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, और सबसे ज्यादा अजीब ये है। तो भी पीछे खड़ तब करा। नहीं। अभी हम लोग यहाँ है। तो ये क्या है? तो ये उस साइड का है, यहाँ फिश वाला है, एक्वेरियम, मछली वगैरह होंगे। चलो मछली भी देखने चलते हैं। बाद में जाएंगे लास्ट में, पहले यहाँ से घूमेंगे पूरा। ठीक है, रोज गार्डन जो बोलते हैं वो इधर ही है। ऐसे ही देखो ना। नहीं, ओ ये जो है ये मैंने रखा था। बीबू क्या है? आराम से आराम से आराम से।
यहाँ पे खेल। हम लोग हाइना देखेंगे। हाइना देखिए सामने हाइना नजर आ रहा है हमें। हाइना से ज़्यादा मेरे को ये पेड़ अच्छे लग रहे हैं। कितना बिस्कुट डाला है पूरा उगाड़ का उठा। 1 लाख